नमस्कार साथियों, आज का हमारा टॉपिक है कॉमन इंजन मिसफायर इशू। इंजन के अंदर अगर मिसफायर हो रहा है उसके लिए क्या कारण हो सकते हैं, आज उसके बारे में चर्चा करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। देखिए, पहला कारण हो सकता है बैड इग्निशन कॉइल एंड डिस्ट्रीब्यूटर। बैटरी से करंट सीधा हमारा कहाँ जा रहा है, इग्निशन कॉइल को। फॉर एग्जांपल यहाँ से गया हमारा कॉइल को, मान लो ये हुआ आपका 12 वोल्ट या 24 वोल्ट की बैटरी। यहाँ से करंट कहाँ जा रहा है, इग्निशन कॉइल को। इग्निशन कॉइल का काम क्या है, हाई टेंशन करंट में कन्वर्ट करना। अगर आपके इंजन की जो इग्निशन कॉइल है वो डैमेज है या बैड कंडीशन में है तो भी आपका इंजन है जो मिसफायर करेगा, ठीक है। उसके बाद डिस्ट्रीब्यूटर। अब इग्निशन बैटरी ने करंट जनरेट किया इग्निशन कॉइल के लिए, इग्निशन कॉइल ने आगे करंट जो बनाया है वो कहाँ सप्लाई होगा, डिस्ट्रीब्यूटर में। तो डिस्ट्रीब्यूटर के लिए जब यहाँ से सप्लाई जाएगी डिस्ट्रीब्यूटर के लिए, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूटर के लिए आगे यहाँ पे 4 स्पार्क प्लग होंगे। अगर 4 सिलेंडर इंजन है तो 4 स्पार्क प्लग होंगे। अब ये अगर स्पार्क प्लग भी खराब है, मान लो कॉइल सही है, बैटरी सही है, कॉइल सही है, डिस्ट्रीब्यूटर आगे खराब है, इसके अंदर सीवी पॉइंट होता है, करंट को मेक एंड ब्रेक कर रहा है, जो वो खराब है या डिस्ट्रीब्यूटर पूरा खराब है, तब भी आपका इंजन है मिसफायर करेगा, ठीक है। तो अगर ये पहली कंडीशन है हमारी, बैड इग्निशन कॉइल एंड बैड डिस्ट्रीब्यूटर, ये दोनों केसेस में अगर ये दोनों खराब है तो क्या होगा, इंजन मिसफायर करेगा। सेकेंड ऑप्शन आता है बैड स्पार्क प्लग, ठीक है। बैड स्पार्क प्लग इन द सेंस, अब डिस्ट्रीब्यूटर के आगे क्या लग रहा है, स्पार्क प्लग। 4 सिलेंडर इंजन है तो चारों के अलग अलग स्पार्क प्लग होंगे। अब स्पार्क प्लग का डिज़ाइन हमने देखा था, कुछ इस तरह से था। अब यहाँ पे जब डिस्ट्रीब्यूटर से करंट यहाँ पे आ रहा है तो जो ये इसमें गैप होता है, इसके इलेक्ट्रोड में यहाँ पे गैप होता है। मान लो ये आपका स्पार्क प्लग है, यही खराब है, करंट यहाँ से तो पीछे डिस्ट्रीब्यूटर से तो आ रहा है, बट यहाँ इसके आगे क्या है, करंट इस पर जंप नहीं कर पा रहा है, मेक एंड ब्रेक नहीं हो पा रहा है। तो इस कंडीशन में भी क्या होगा, मान लो ये नीचे सिलेंडर है, ठीक है, तो ये कंबस्टन चैम्बर में फ्यूल मिक्सचर, एयर और फ्यूल का मिक्सचर आ रहा है यहाँ पे, बट ड्यू टू टाइमिंग, अकॉर्डिंग टू द टाइमिंग, ये टाइम पे फायर नहीं कर पा रहा है, स्पार्क प्लग स्पार्क ही नहीं कर पा रहा है, फ्यूल तो आ रहा है, स्पार्क डिले हो रहा है, हो नहीं रहा है या डिले हो रहा है। तो उस केस में भी क्या करेगा, इंजन एग्जॉस्ट से मिसफायर करेगा। उसके बाद आता है लो फ्यूल प्रेशर। अब मान लो आपका ये इंजन कंबस्टन चैम्बर है, ये ठीक है, ये कंबस्टन चैम्बर है ऊपर का। अब यहाँ पे आपका फ्यूल आ रहा है, ठीक है, फ्यूल इन। अब इसका जो ऊपर फ्यूल पंप है उसका काम क्या है, इसमें पंपिंग करना, फ्यूल को भेजना। बट वो क्या कर रहा है, उसके रेगुलेटर में कोई प्रॉब्लम है या मिक्सचर है जो बिल्कुल लीन हो चुका है, वो उस या इम्प्रॉपर या ढंग से मिक्स ना हुआ मिक्सचर अंदर आ रहा है, तो भी क्या होगा, इंजन मिसफायर करेगा एग्जॉस्ट पोर्ट से, एग्जॉस्ट से, ये सिलेंडर से मिसफायर होगा। क्यों, क्योंकि ये अनबर्न फ्यूल होगा, मतलब कच्चा फ्यूल आएगा इसके अंदर, प्रॉपर रेगुलेशन ना होना, एज पर द टाइमिंग जितना आना चाहिए एक्सीलरेशन के अकॉर्डिंग उतना ना आना, डिफेक्टिव फ्यूल पंप होना, फ्यूल पंप सही से काम नहीं कर रहा है, रेगुलेशन प्रॉपर नहीं हो रहा है, प्रॉपर अमाउंट में एज पर द एक्सीलरेशन फ्यूल अगर नहीं आ पा रहा है और स्पार्क प्लग स्पार्क कर रहा है तो भी क्या होगा, इंजन मिसफायर करेगा। तो ये 3 कंडीशंस हैं जिनमें कॉमन कंडीशन है जिनमें इंजन मिसफायर करेगा। तो आई होप इस वीडियो में आपको काफ़ी कुछ समझ आया होगा। फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरीज है कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब, शेयर, लाइक करें। धन्यवाद।